रात के ठीक 2 बजे हैं। सब लोग गहरी नींद में सो रहे हैं। तभी किचन से कुछ खरखराहट की आवाज आती है। धीरे से कैमरा ऑन करते ही दिखा मेरी प्यारी बिल्ली स्नोई चुपचाप फ्रिज की ओर बढ़ रही है। वो पहले चिप्स का पैकेट नीचे गिराती है, फिर अपने पैरों से फ्रिज का दरवाजा खोलने की कोशिश करती है और हैरानी की बात, दरवाजा सच में खुल जाता है। स्नोई ने फ्रिज में मुंह डालकर ठंडी चिकन निकाल ली। लग रहा था जैसे सब पहले से प्लान किया हुआ था। मैं जोर से आवाज लगाता हूँ और वो वहीं रुक जाती है। बड़ी बड़ी आंखों से मेरी तरफ देखकर बोलती है, म्याओ, मतलब पकड़ी गई रंगे हाथों। पर मानना पड़ेगा चोर है, लेकिन कितनी क्यूट है।